இன்று சென்னையில் அலுமினி கிளப் போட் கிளப்பில் உள்ள அலுமினி கிளப்பில் ஆர்எஸ்எஸ்ஸின் செயற்குழு உறுப்பினர் டாக்டர் இந்திரேஷ்குமார் எம்ஆர்எம்முடைய முஸ்லீம் ராஷ்ட்ரிய மன்றுடைய பேட்ரனாக இருக்கக்கூடிய அவர்கள் கலந்து கொண்ட இஃப்தார் நோன்பு திறப்பு நிகழ்ச்சி இங்கு நடைபெற்றது. இந்த நோன்பு திறப்பு நிகழ்ச்சியின் மூலம் நாங்கள் உலகிற்கு தெரிவிப்பது சகோதரத்துவத்தை மீட்டெடுக்கவும் மத நல்லிணக்கத்தை மீட்டெடுக்கவும் மக்கள் அனைவரும் நாம் இந்தியர்கள் இது நம் நாடு என்ற உணர்வை மக்களுக்கு வெளிப்படுத்தும் வகையில் இந்த மத நல்லிணக்க இஃப்தார் நிகழ்ச்சி இங்கு நடைபெற்றது. இதில் கலந்து கொண்டு டாக்டர் இந்திரேஷ்குமார் அவர்கள் இந்தியாவினுடைய பெருமையை பற்றியும் மகத்துவத்தை பற்றியும் இந்தியர்களுடைய பெருமையை பற்றியும் மற்றும் இங்கு மதங்கள் வேறாக இருந்தாலும் மனிதர்கள் நாம் ஒன்றாக வாழ்கிறோம் என்ற தத்துவத்தை பற்றியும் கூறியிருக்கிறார்கள். அவர்களுடைய கூற்றின்படி நாம் அனைவரும் நம்முடைய சகோதரத்துவத்தை மீட்டெடுத்து இங்கு சதிவேலை செய்து மக்களை பிரிக்கின்ற மதத்தை வைத்து மக்களை பிரிக்கின்ற அந்த சதிகாரர்களிடமிருந்தும் அந்த அரசியல் வேலைகளிலிருந்து நாம் பிரிந்து நாம் இந்தியர்கள் என்ற உணர்வோடு நாம் அன்பை பிதைத்து அன்பை வளர்ப்போம் என்று அவர்கள் கூறியிருக்கிறார்கள். அதையே நான் மீண்டும் வழிமொழிகிறேன். நாங்கள் கூறுவது ஒன்றே ஒன்று தான். திரும்பவும் மீண்டும் கூறுகிறேன், இந்தியா எங்கள் தாய்நாடு, இஸ்லாம் எங்கள் வழிபாடு, இதுவே எங்கள் நிலைப்பாடு, இதை நிலைநிறுத்துவதே எங்கள் உழைப்பு என்று நான் கூறிக்கொள்கிறேன். நன்றி. டாக்டர் இந்திரேஷ்குமார், ஆர்எஸ்எஸ் எக்ஸிக்யூட்டிவ் மெம்பர் அண்ட் பேட்ரன் முஸ்லீம் ராஷ்ட்ரிய மஞ்ச், திஸ் இஸ் ஃபாத்திமா அலி, சவுத் இந்தியா ஆர்கனைசர், முஸ்லீம் ராஷ்ட்ரிய மஞ்ச். The April month is full of festivals. Happy New Year, birthday of Mother Earth and birthday of first human being. Then worship of goddesses. Bhakti mein shakti hai, ekta mein shakti hai, vikas mein anand ki shakti hai. Empowerment of women. Start of the Ram Rajya, unparalleled in the world. Then Vaisakhi, bread for all, roof for all, cloth for all. Koi na soye bhookhe pet, koi na rahe nange badan, koi na ho chhat ke vihin. Mahavir Jayanti, अम्बेडकर जयंती, खालसा पंथ स्थापना का दिन, जलियांवाला बाग का बलिदान दिवस, गुड फ्राइडे, ईस्टर, इन बिटवीन रमजान, रोजा रखिए, शैतान को भगाइए, शरीर मन बुद्धि को अजीम पवित्र करके एक अच्छे इंसान बनिए. सभी त्योहारों की फेस्टिवल्स की शुभकामना करता हूँ. सभी स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मिलकर रहें, नेक बने और नेक करें. MRM के द्वारा रोजा इफ्तियारी में मुझे निमंत्रण दिया था और हमने सब ने मिलकर इस बात को गाया और एहसास किया, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा. अमेरिका, इंग्लैंड, रूस, चीन नहीं, हिंदुस्तान हमारा. दूसरा, सब ने इस बात का गौरव भी महसूस किया कि COVID-19 जब लाखों लाख लोगों को खा गया, सब देशों के लोगों को खाया, सब धर्मों के लोगों को खाया, जातियों को खाया, लिंग को खाया, भाषाओं को खाया, दलों को खाया, ऐसे समय में सेवियर ऑफ द ह्यूमन एंड ह्यूमैनिटी, इंसान और इंसानियत का रक्षा और रक्षक बना भारत. उसने आयुर्वेद से, काढ़ाओं से, योग, प्राकृतिक चिकित्सा, वैक्सीन से, लॉकडाउन जैसे सुरक्षा कवच से, हम सब भारतीय 135 करोड़ लोग इस बात का गर्व करते हैं कि भारत की तहजीब ने, कल्चर ने इंसान और इंसानियत की रक्षा 2020 और 21 में की. श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की हुकूमत को बधाई भी देते हैं.
और हम सब भारतीय इसका गर्व भी महसूस करते हैं। और ये बात आई, हमें जोड़ता कौन है, एक किरदार जोड़ता है, क्योंकि भारत का ये कहना है गलत गलत है ठीक ठीक है, इसलिए हमने रावण को नहीं राम को माना, कंस को नहीं कृष्ण को भगवान माना। ये हमारी विश्व गुरु की महानतम चरित्र की व्याख्या है। और सब ने यहाँ आकर निर्णय किया हम सबको कौन जोड़ता है, हम सबको मिलाता कौन है, खिलाता कौन है, पालता पोसता कौन है, हमारी दुनिया में पहचान किससे है, तो भारत देश से है। और इसलिए सब ने मिलकर नारे लगाए, मातृ वतन हिंदुस्तान जिंदाबाद, भारत माता की जय, वंदे मातरम, सैल्यूट एंड रिस्पेक्ट टू मदर इंडिया, एक हिंद जय हिंद। और एकता भाईचारे को महसूस किया, भारत जोड़ता है, भारत हमारी पहचान है, भारत हम सब की रक्षा कवच है, भारत हम सब का मान सम्मान है। इसलिए एक भारत, एक जन, एक संविधान, एक राष्ट्रध्वज, एक राष्ट्रगान और एक राष्ट्रीय नागरिकता, एक संविधान कानून में हम सब मिलकर रहेंगे। और इसलिए सब ने अंत में यह संकल्प किया कि हर धर्म के कार्यक्रम में सब धर्मों के लोगों को निमंत्रण देकर हर एक अपना त्यौहार मिलजुल कर मनाएगा। और इस सभी धर्मों को आग्रह किया दूसरे के धर्मों के कार्यक्रम में सम्मिलित हो, ताकि जात में और मजहब में हमें कोई बांट कर भड़का कर लड़वा ना सके। हमारा रास्ता है भाईचारा, मोहब्बत, तालीम, तरक्की, एक हिंद जय हिंद। इन शुभकामनाओं के साथ यह रोज़ा इफ्तियारी संपन्न हुआ। मुझे पूरा विश्वास है कि भारत में लड़वाने और बांटने और भड़काने वाले हारेंगे, मिलाने वाले, भाईचारा पैदा करने वाले जीतेंगे। इस विश्वास के साथ हम होंगे कामयाब। यह रोज़ा इफ्तियारी की महफिल संपन्न हुई।